नमस्कार। नंदिता एकांक, हम प्रयागराज से। तो जयशंकर प्रसाद की कामायनी लेके उपस्थित हुए हैं। तो चलिए कामायनी का कुछ अंश। कि नारी तुम केवल श्रद्धा हो, विश्वास रजत नग पग तल में, पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में। आंसू से भीगे आंचल पर मन का सब कुछ रखना होगा, तुमको अपने स्मृत रेखा से ये संधि पत्र लिखना होगा। तो चलिए आज दूसरा हिस्सा इसका या दूसरा खंड कहें, जिसका शीर्षक है आशा। और जयशंकर प्रसाद छायावाद के प्रमुख स्तंभ माने जाते हैं और काफ़ी अच्छा इनका जीवन परिचय है, इनका संघर्ष है। और जयशंकर प्रसाद की शिक्षा दीक्षा है और क्या क्या इन्होंने किया था, वो किसी दिन हम और बात करेंगे। बाकी लगभग जो साहित्य को के सृजन करता है या साहित्य की सेवा करने वाले लोग हैं, जयशंकर प्रसाद को पढ़ करके उनसे बहुत कुछ प्रेरणा मिलती है। तो चलिए आज दूसरा खंड शुरू करते हैं और जिसका शीर्षक है आशा। उषा सुनहले तीर बरसती, जय लक्ष्मी सी उदित हुई, उधर पराजित काल रात्र भी जल में अंतर्निहित हुई। वो विवर्ण मुख त्रस्त प्रकृति का आज लगा हंसने फिर से, वर्षा बीती हुआ सृष्टि में शरद विकास नए शिर से। नव कोमल आलोक बिखरता, हिम संस्कृति पर भर अनुराग, सित सरोज पर क्रीड़ा करता, जैसे मधुमय पिंग पराग। धीरे धीरे हिम आच्छादन हटने लगा धरातल से, जगी वनस्पतियाँ अलसाई मुख धोती शीतल जल से। नेत्र मिलन करती मानो प्रकृति प्रबुद्ध लगी होने, जलधि लहरियों की अंगड़ाई बार बार जाती सोने। सिंधु सेज पर धरा बधू अब तनिक संकुचित बैठी सी, प्रलय निशा की हलचल स्मृति में मान की ऐसी ऐठी सी। देखा मनु ने वो अतिरंजित विजन विश्व का नव एकांत, जैसे कोलाहल सोया हो हिम शीतल जड़ता सा शांत। इंद्र नील मणि महाचषक था, सोम रहित उल्टा लटका, आज पवन मृदु सांस ले रहा, जैसे बीत गया खटका। वो विराट था हेम घोलता, नया रंग भरने को आज। कौन हुआ ये प्रश्न अचानक, और कौतूहल का था राज। विश्वदेव सविता या पूषा, सोम मरुत चंचल पवमान, वरुण आदि सब घूम रहे हैं, किसके शासन में अम्लान। किसका था भ्रू भंग प्रलय सा, जिसमें ये सब विकल रहे। अरे प्रकृति के शक्ति चिन्ह से फिर भी कितने निबल रहे। विकल हुआ सा कांप रहा था सकल भूत चेतन समुदाय। उनकी कैसी बुरी दशा थी, वे थे विवश और निरुपाय। देव न थे हम और ना ये है सब परिवर्तन के पुतले। हाँ कि गर्भ रथ में तुरंग सा, जितना जो चाहे जुतले।
महानील इस परम व्योम में, अंतरिक्ष में ज्योतिर्मान, ग्रह नक्षत्र विद्युत कण किसका करते से संधान। छिप जाते हैं और निकलते, आकर्षण में खिंचे हुए, तृण विरुद्ध लह लहे हो रहे, किसके रस से सिंचे हुए। सिर नीचा कर किसकी सत्ता, सब करते स्वीकार यहाँ। सदा मौन हो प्रवचन करते, जिसका वो अस्तित्व कहाँ है। अनंत रमणीय कौन तुम, ये मैं कैसे कह सकता। कैसे हो क्या हो इसका तो, भार विचार न सह सकता। हे विराट हे विश्वदेव तुम, कुछ हो ऐसा होता भान। मंद गंभीर धीर स्वर संयुक्त, यही कर रहा सागर गान। ये क्या मधुर स्वप्न सी झिलमिल, सहृदय हृदय में अधिक अधीर। व्याकुलता सी व्यक्त हो रही, आशा बन कर प्राण समीर। वो कितनी स्मरणीय बन गई, मधुर जागरण सी छविमान। स्मृति की लहरों से उठती, नाच रही जो मधुमय तान। जीवन जीवन की पुकार है, खेल रहा है शीतलता। किसके चरणों में नत होता, नव प्रभात का शुभ उत्साह। मैं हूँ ये वरदान सदिश क्यों लगा गूंजने कानों में। मैं भी कहने लगा मैं रहूं शाश्वत नभ के गानों में। ये संकेत कर रही सत्ता, किसकी सरल विकासमयी। जीवन की लालसा आज क्यों इतनी प्रखर विलासमयी। तो फिर क्या मैं जीऊं और भी, जी कर क्या करना होगा। देव बता दो अमर वेदना, लेकर कब मरना होगा। एक यवनिका हटी पवन से, प्रेरित माया पट जैसी। और आवरण मुक्त प्रकृति सी, हरी भरी फिर भी वैसी। स्वर्णशालियों की कल में थी, दूर दूर तक फैल रही। शरद इंद्रा के मंदिर की, मानो कोई गैल रही। विश्व कल्पना सा वो ऊंचा, वो सुख शीतल संतोष निदान। और डूबती सी अचला का, अवलंबन मणि रत्न निधान। अजय हिमालय का शोभनतम, लता कलित सुचि सानु शरीर। निद्रा में सुख स्वप्न देखता, जैसे पुलकित हुआ धीर। उमड़ रही जिसके चरणों में, नीरवता की विमल विभूति। शीतल झरनों की धाराएं, बिखराती जीवन अनुभूति। उस आसीम नीले अंचल में, देख किसी की मृदु मुस्कान। मानो हंसी हिमालय की है, फूट चली करती कलगान। शिला संधियों में टकरा कर, पवन भर रहा था गुंजार। उस दुर्भेग अचल दृढ़ता का, करता चारण दश पचार। संध्या घनमाला की सुंदर ओढ़े, रंग बिरंगी छीट। गगन चूबनी शैल श्रेणियां, पहने हुए तुषार किरीट। विश्व मौन गौरव महत्व की,
प्रतिनिधियों से भरी विवाह इस अनंत प्रगाढ़ में मानो जोड़ रही है मौन सभा। वो अनंत नीलिमा व्योम की जड़ती सी जो शांत रही, दूर दूर ऊंचे से ऊंचे निज अभाव में भ्रांत रही। उसे दिखाती जगती का सुख हंसी और उल्लास अजान, मानो तुंग तरंग विश्व की हिमगिरी की वो सुधर उठान। थी अनंत की गोद सदृश सी जो विस्तृत गुहा वहाँ रमणीय, उसमें मनु ने स्थान बनाया सुंदर स्वच्छ और वर्णीय। पहला संचित अग्नि जल रहा, पास मलिन छुति रविकर से, शक्ति और जागरण चिन्ह सा लगा धधकने अब फिर से। जलने लगा निरंतर उनका अग्निहोत्र सागर के तीर, मनु ने तप में जीवन अपना किया समर्पण होकर थी। सजग हुई फिर से सुर संस्कृति, देव यजन की वरमाया, उन पर लगी डालने अपनी कर्ममयी शीतल छाया। उठे स्वस्थ मनु ज्यों उठता है क्षितिज बीच अरुणोदय कांत, लगे देखने लुप्त नयन से प्रकृति विभूति मनोहर शांत। पाक एक करना निश्चित कर लगे शालियों को चुनने, उधर वहीन ज्वाला भी अपना लगी धूम पटती बुनने। शुष्क डालियों से वृक्षों की अग्नि अर्चियां हुई स्मृत, आहुति की नव धूप गंध से नव कानन हो गया समृद्ध। और सोच कर अपने मन में जैसे हम हैं बचे हुए, क्या आश्चर्य और कोई हो जीवन लीला रचे हुए। अग्निहोत्र विशिष्ट अन्न कुछ कहीं दूर रख जाते थे, होगा इससे तृप्त अपरिचित सहज सहज सुख पाते थे। दुख का गहन पाठ पढ़ कर जब सहानुभूति समझते थे, नीरवता की गहराई में मग्न अकेले रहते थे। मनन किया करते थे वे बैठे ज्वलत अग्नि के पास वहाँ, एक सजीव तपस्या जैसे पतझड़ में कर बास रहा। हुई धड़कन कभी हृदय में होती चिंता कभी नवीन, यूं ही लगा बीतने उनका जीवन अस्थिर दिन। प्रश्न उपस्थित नित गए थे अंधकार की माया में, रंग बदलते जो पल पल में उसे विराट की छाया में। अर्ध प्रस्फुटित उत्तर मिलते प्रकृति सकर्मक रही समस्त, निज अस्तित्व बना रखने में जीवन आज हुआ था व्यस्त। तप में निरत हुए मनु नियमित कर्म लगे अपना करने, विश्व रंग में कर्म जाल के सूत्र लगे घन हो गिरने। उस एकांत नियति शासन में चले विवश धीरे धीरे, एक शांत स्पंदन लहरों का होता ज्यों सागर तीरे। विजन जगत की तंद्रा में तब चलता था सूना सपना, ग्रहपथ के आलोक वृत्त से काल जाल तनता अपना। प्रहर दिवस रजनी आती थी, चल जाती संदेश विहीन,
एक पिराग पूर्ण संस्कृति ने ज्यों निष्फल आरंभ नवीन, धवल मनोहर चंद्रबिंब से अंकित सुंदर स्वच्छ निशीत, जिसमें शीतल पवन गा रहा पुलकित हो पावन उद्गीत, नीचे दूर दूर विस्तृत था उर्मिल सागर व्यथित अधीर, अंतरिक्ष में वस्तु उसी रहा था चंद्रिका निधि गंभीर, खुले उसी रमणीय दृश्य में अलस चेतना की आंखें, हृदय कुसुम की खिली अचानक मधु से वे भीगी पांखें, व्यक्त नील में चला प्रकाश का कंपन सुख बन बसता था, एक अतीन्द्रिय स्वप्न लोक का मधुर रहस्य उलझता था, नभ हो जगी अनादि वासना मधुर प्राकृतिक भूख समान, चिर परिचित सा चाह रहा था द्वंद सुखद करके अनुमान, दिवारात्रि या मित्र वरुण की वाला का अक्षय श्रृंगार, मिलन लगा हंसते जीवन के उर्मिल सागर के उस पार, तब से संयम का संचित बल तुषित और व्याकुल था, अट्ठहास कर उठा रिक्त वो अधीरतम सोनारा, धीर समीर परस से पुलकित विकल हो चला श्रांत शरीर, आशा की उलझी अलकों से उठी लहर मधुगंध अधीर, मनु का मन था विकल हो उठा संवेदन से खाकर चोट, संवेदन जीवन जागती को जो कटुता से देता घूट, आह कल्पना का सुंदर ये जगत मधुर कितना होता, सुख स्वप्न का दल छाया में पुलकित हो जगता सोता, संवेदन का और हृदय ये संघर्ष ना हो सकता, फिर अभाव असफलताओं की गाथा कौन कहाँ बकता, कब तक और अकेले कह दो मेरे जीवन बोलो, किसे सुनाऊं कथा कहो मत अपनी निधि न व्यर्थ खोलो, तम के सुंदरतम रहस्य है कांति किरण रंजीश तारा, व्यथित विश्व के सात्विक शीतल बिंदु भरे नवरस धारा, आतप तपित जीवन सुख की शांतिमयी छाया के देश, हे अनंत की गणना देते तुम कितना मधुमय संदेश, आह शून्य ते चुप होने में तू क्यों इतनी चतुर हुई, इंद्रजाल जननी रजनी क्यों अब इतनी मधुर हुई, जब कामना सिंधु तट आई तो संध्या का तारा दीप, फाड़ सुनहली साड़ी उसकी तू हंसती क्यों हरि प्रतीक, इस अनंत काले शासन पर जब उच्छृंखल इतिहास आंसुओं तम घोल लिख रही हूँ, तू सहसा करती मृदुहास, विश्व कमल की मृदुल मधुकरी रजनी तू किस कोने से आती, चूम चूम चल जाती पड़ी हुई किस टोने से, किस दिगंत रेखा में इतनी संचित कर शिष्य की सी सांस, यूं समीर मिस हाँप रही थी सी चली जा रही जिसके पास, बिकल खिलखिलाती है क्या तू इतनी हसीन व्यर्थ विकेर, तुहिन फलों पे नील लहरों में मच आवेगा फिर अंधेरा, घूंघट उठा देख मुस्काती किसे ठिठकती सी आती,
विजन गवन में किसी भूल सी किसको स्मृति पथ में लाती। रजत कुसुम के नव पराग सी उड़ान दे तू इतनी धूल। उस ज्योत्सना की अरे बाबली तू इसमें जावेगी भूल। पगली हाँ संभाल ले कैसे छूट पड़ा तेरा अंचल। देख बिखरते हैं मणिराजी अरे उठा बेशुद्ध चंचल। फटा हुआ था नील बसन क्या यौवन की मतवाली। देख कंचन जगत लूटता तेरी छवि भोली भाली। ऐसे अतुल अनंत विभव में जाग पड़ा क्यों तीव्र विराग। या भूली सी खोज रही कुछ जीवन की छाती के दाग। मैं भी भूल गया हूँ कुछ हाँ स्मरण नहीं होता क्या था। प्रेम वेदना भ्रांति या की क्या मन जिसमें सुख सोता था। मिले कहीं वो पड़ा अचानक उसको भी न लुटा देना। देख तुझे भी दूंगा तेरा भाग उसे ना भुला देना। दूंगा देख तुझे भी दूंगा तेरा भाग उसे न भुला देना। धन्यवाद।